Yes, all of you. I hope all of you are doing good. Okay, so today also we are going to discuss with the circulatory system, and in that case we are going to discuss about the heartbeat, heart sounds. We will see what is pacemaker of heart, किसको pacemaker बोलते हैं, and also in short we will also discuss about the blood pressure. Okay, so ये सारी चीज़ें छोटी छोटी चीज़ें हैं, लेकिन yes they are important. So all that we are going to discuss in today's class. So let's start with heartbeat. Heartbeat से शुरू करते हैं. Duck duck, isn't it? Yeah. So what is the heartbeat? I can say, students, हार्ट जो बीट करता है, वी हैव इन द प्रीवियस क्लास हमने पढ़ा था कि कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन जो होता है हार्ट का, है ना, सिस्टोल एंड डायस्टोल, दैट वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द एट्रिया एंड द वेंट्रिकल. ये सारा मिला देंगे. यस, जब ये एक बार कॉन्ट्रैक्शन हो रहा और रिलैक्सेशन हो जा रहा है, अब फॉर बोथ एट्रिया एज वेल एज द वेंट्रिकल्स, वी विल से दैट इट इज अ हार्ट बीट. गॉट इट स्टूडेंट्स? सो heartbeat, it is a rhythmic contraction and relaxation of a heart to pump out and receive blood to and from the body. ठीक है, क्या है हार्टबीट? हार्टबीट स्पॉन्टेनियस रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन है किसका? हार्ट का. ताकि क्या होता है, जब कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है तो ब्लड आपका वेंट्रिकल से बाहर की तरफ जाएगा. यस, हार्ट से बाहर जाएगा, एंड देन उसके साथ साथ जब रिलैक्सेशन होगा तो ब्लड एट्रियम में या ऑरिकल में अंदर आएगा हार्ट में, बाहर से दैट इज लंग से आएगा, और एज वेल एज द बॉडी फ्रॉम द डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द बॉडी ऑल्सो इट विल कम देयर. गॉट इट? तो ये जो एक पूरा कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन है हार्ट का, उसको हम बोलते हैं हार्ट बीट. I hope this is clear. Students, today my voice is not very perfect. मुझे थोड़ा सा problem है with my throat. So I hope you are understanding. My voice is okay for you. Okay. So each heartbeat consists of what? हर एक heartbeat की यदि हम बात करें तो each heartbeat consists of a systole, a diastole एंड रिलैक्स्ड स्टेट. रिमेंबर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपको समझने के लिए कि एक हार्ट बीट या फिर हर एक हार्ट बीट क्या रहता है, उसमें एक सिस्टोल रहेगा, डायस्टोल रहेगा और एक रिलैक्स स्टेट रहेगा. जब आपका ऑरिकल या फिर एट्रियम और वेंट्रिकल दोनों रिलैक्स्ड हो गए. ठीक है, हम लोग उसी को मैं आपको समझाऊंगी क्या होता है एक्चुअली. स्टूडेंट्स, व्हाट हैपेंस व्हेन द हार्ट बीट्स, जब हार्ट बीट करता है तो सबसे पहले क्या होता है, फर्स्ट ऑफ ऑल द टू एट्रियास दे विल कॉन्ट्रैक्ट. यानी एट्रियम का सिस्टोल हो रहा है ना, सिस्टोल दैट इज कॉन्ट्रैक्शन. तो दोनों एट्रिया पहले कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, उसके बाद में जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेंगे और बाद में वो प्रेशर जाएगा वेंट्रिकल में. सो नाउ वेंट्रिकल विल आल्सो कॉन्ट्रैक्ट. जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है तो एट्रिया आपका रिलैक्स्ड हो रहा है. यस, सो लुक, यू कैन सी हियर, इफ दिस इज अ हार्ट फॉर एग्जांपल, व्हाट एम आई शोइंग. ये मेरा जो हाथ है उसको, इट इज नॉट डेफिनेटली हार्ट शेप नहीं है, बट फॉर एग्जांपल आई कैन से दिस इज अ हार्ट. सबसे पहले क्या होगा, एट्रियल का कॉन्ट्रैक्शन होगा. एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है और उसके बाद में जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होगा उसके बाद में वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट होना शुरू करेगा, बट एट द सेम टाइम द एट्रियस बिकम रिलैक्स्ड. एट्रिया रिलैक्स होगा. ओके, सो फर्स्ट देयर इज अ कॉन्ट्रैक्शन ऑफ एट्रिया विच इज फॉलोड बाय द कॉन्ट्रैक्शन ऑफ वेंट्रिकल्स. तो अब आप बोलोगे मैम रिलैक्स स्टेट कब आ रहा है ना, जब वेंट्रिकल भी कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा तो अब क्या होगा, एट्रियल तो रिलैक्स स्टेट में है, अब वेंट्रिकल भी रिलैक्स स्टेट में आ जाएगा. उस समय में कुछ सेकेंड्स के लिए, जस्ट फॉर अ फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड्स, all the four chambers, that is both the atria as well as both the ventricles, they will be in a relaxed state. कुछ सेकेंड के लिए वो
रिलैक्स हो जाएंगे। दैट मीन्स वहां पर किसी में भी कॉन्ट्रैक्शन नहीं हो रहा, कहीं पर भी रिलैक्सेशन नहीं हो रहा है। और वी कैन से रिलैक्सेशन ही हो रहा है, चारों में एक साथ रिलैक्सेशन हो रहा है, कॉन्ट्रैक्शन कहीं नहीं हो रहा है, ये बोलेंगे। सो दिस कंप्लीट साइकिल इट मेक्स वन हार्ट बीट। तो जो हम लोग हार्ट बीट काउंट करते हैं, वन धक धक, उसमें क्या होता है, what that includes, it includes a systole, that means atrial contraction, ventricular contraction, or diastole of the atria and the ventricle. Yes, with that a relaxed state. I hope this is clear. तो ये सारा मिलाकर एक साइकिल बनता है हार्ट का, और वो एक साइकिल को हम बोलते हैं एक हार्ट बीट। This contraction phase is called as systole. याद रखो, systole यानी क्या है, contraction। और expansion phase जो है, yes, और relaxation phase इसको हम बोलेंगे, that is nothing but the diastole। जब contract हो जाता है और जब वापस normal होने लगता है, वो वाले phase को हम बोलते हैं diastole। got it? So first there is an atrial systole, उसके बाद में ventricular systole, and at the end of ventricular systole the ventricle starts relaxing. Yes, at the same time जब ventricle relax हो रहा है, atria already relaxed state में है ना, तो ये क्या हो जाएगा, ये diastole हो जाएगा। तो पहले atrial systole हुआ, ventricular systole हुआ। जब ventricular systole हो रहा है, at that time atria diastole stage में चला गया है, ठीक है। अब वेंट्रिकुलर सिस्टोल होने के बाद में वेंट्रिकुलर भी रिलैक्स होना शुरू करेगा, दैट मीन्स डायस्टोल होगा। एट्रिया ऑलरेडी डायस्टोलिक फेज में है ना। सो वेंट्रिकल जब डायस्टोल होगा उस समय में वो फॉर अ फ्रैक्शन ऑफ टाइम अगेन ये चारों चेम्बर्स कौन से स्टेट में रहेंगे, डायस्टोल स्टेट में रहेंगे। तो ये वाला स्टेज जब both the atria and the ventricles are relaxing together, yeah, that is called as joint diastole. I hope this is clear. So this whole sequence in a heartbeat is called as cardiac cycle. यानी cardiac cycle में systole, diastole and joint diastole ये सब मिला लिया तो इसको हम बोलेंगे cardiac cycle, और इसी को हम बोलेंगे it completes one heartbeat. I hope this is very much clear to all of you. ये आपको बहुत अच्छे से clear हो गया, I think so. What is the heartbeat? Yes, and how we calculate a cardiac cycle. Now students, one cardiac cycle or heartbeat it lasts for 0.8 seconds. Approximate उसका time कितना है, 0.8 second. You can imagine सिर्फ 0.8 second में एक कंप्लीट कार्डियक साइकिल हो जाती है। यस, दैट मीन्स एट्रियल सिस्टोल, वेंट्रिकुलर सिस्टोल एंड जॉइंट डायस्टोल ये सारा आपका 0.8 सेकेंड में कंप्लीट हो जाता है। क्लियर? हेंस वी कैन से द हार्ट बीट ऑफ एन एडल्ट पर्सन एट अ रेस्ट, जब वो रेस्ट में रहेगा कोई पर्सन, उस समय में उसकी हार्ट बीट नियरली अप्रोक्सीमेट 75 times per minute होती है। Yes, this is for a normal healthy adult person at a rest. आप बोलोगे कैसे मैम? देखो, if मैं बोल रही हूँ कि 0.8 सेकेंड, 0.8 per second बोल रहे हैं ना, एक हार्ट बीट का 0.8 सेकेंड हो रहा है, तो एक मिनट की बात करूँ तो how much it will be there? In that way you can calculate that it would be 75 times per minute. I hope this is clear. Yes, it is a simple calculation there. Now students, nearly you can also write here that just a minute. Yeah, हम लिख सकते हैं यहाँ पे कि नॉर्मली हार्ट बीट जो होती है ना, हार्ट बीट इज नियरली 103,680 times a day. Yes, एक दिन में 103,680 times a day हार्ट बीट करता है, ठीक है।
इसमें जो मैं बोल रही हूँ कि एक कार्डियक साइकिल, yes, or a heartbeat, if I am talking about, it contains what it includes, I can say atrial systole, उसके बाद में वेंट्रिकुलर सिस्टोल रहता है, isn't it? Then as I told you कि joint diastole रहेगा. ये तीनों चीज को मिला लिया तो आपका क्या बनता है? इट ऑल मेक्स यू वन हार्ट बीट और अ कार्डियक साइकिल. तो इसका टाइम क्या है? एट्रियल सिस्टोल नियरली, ये अप्रोक्सीमेट वैल्यूज है स्टूडेंट्स, इट इज फॉर 0.1 सेकेंड. वेंट्रिकुलर सिस्टोल आपका होता है 0.3 सेकेंड और जो जॉइंट डायस्टोल होता है इट इज फॉर 0.4 सेकेंड्स. So total time कितना हो गया? 0.8 seconds. So this is what a cardiac cycle or the time for a one heartbeat. I hope this is clear. Joint diastole, जैसे जब मैंने बोला कि चारों चेम्बर्स रिलैक्स स्टेट में रहेंगे. ठीक है, अब ये फिगर में देख सकते हो, यहाँ पे जो रेड कलर का है वो आपका सिस्टोल है और ब्लू कलर है वो है आपका डायस्टोल. आप देखो एट्रियल सिस्टोल कितने समय के लिए बताया है, ये एक एक जो पॉइंट, ये एक एक जो है इट इज फॉर 0.1 सेकेंड्स. ठीक है, तो ये इतना पार्ट है, दैट इज व्हाट 0.1 सेकेंड. इससे और इसके बीच में 0.1 सेकेंड है ना. सो एट्रियल सिस्टोल इज फॉर 0.1 सेकेंड. वेंट्रिकुलर सिस्टोल 1 2 3 कितना है? 0.3 सेकेंड्स है ना. अब जॉइंट डायस्टोल यानी वो ऐसा समय जब वेंट्रिकल और एट्रियम दोनों एक साथ डायस्टोल पे है. तो यदि हम यहाँ देखेंगे कि दोनों में ब्लू कहाँ कहाँ है, यहाँ से शुरू हो रहा है और यहाँ तक खत्म हो रहा है. आई विल नॉट टेक दिस बिकॉज ये वाले पार्ट में वेंट्रिकल डायस्टोल में, लेकिन एट्रियल सिस्टोल में है ना. एंड आई विल ऑल्सो नॉट टेक दिस 3 कॉलम क्योंकि यहाँ पर एट्रियल डायस्टोल में लेकिन वेंट्रिकल सिस्टोल में. लेकिन ये टाइम पे इट इज अ जॉइंट डायस्टोल, सो इट इज 1 2 3 4, सो इट इज 0.4 सेकेंड्स. आई होप दिस इज क्लियर. सो इस तरह से आपको याद रखना है. और दूसरी तरह से भी हम बोल सकते हैं, एक और फॉर्मूला आप याद रखो, एट्रियल सिस्टोल प्लस एट्रियल डायस्टोल. ठीक है, एट्रियल सिस्टोल और एट्रियल डायस्टोल को यदि मैं लेती हूँ दैट इज इक्वल टू वेंट्रिकुलर सिस्टोल एंड डायस्टोल. ठीक है, दैट मीन्स हम कैसे बोल सकते हैं, एट्रियल सिस्टोल सपोज मैं AS बोल रही हूँ प्लस एट्रियल डायस्टोल दैट इज AD, इट विल ऑलवेज बी इक्वल टू वेंट्रिकुलर सिस्टोल प्लस वेंट्रिकुलर डायस्टोल. अब देखो यहाँ पर, अब हम एट्रियल सिस्टोल देखेंगे. कितना एट्रियल सिस्टोल? 0.1 सेकेंड. सो मैं यहाँ लिखूंगी 0.1 सेकेंड प्लस एट्रियल डायस्टोल कितना है? 1 2 3 4 5 6 7, so it is 0.7 seconds, right? अब ये इक्वल हो रहा है कि वेंट्रिकुलर सिस्टोल से. वेंट्रिकुलर सिस्टोल कितना है? 1 2 3, so this is 0.3 seconds. And what is ventricular diastole? 1 2 3 4 5, so that is 0.5 seconds. If you will add it 0.1 and 0.7, it is 0.8, and this is also 0.8. Got it? So we can say that atricular systole is equals, atricular systole plus atricular diastole is equals to ventricular systole plus ventricular diastole. नॉर्मल रेंज है 0.8. लेकिन आपको इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, दे कैन गिव यू एनी 3 ऑफ दिस थिंग है ना. एट्रिकुलर सिस्टोल की वैल्यू दे रहे, डायस्टोल की वैल्यू दे रहे और वेंट्रिकुलर डायस्टोल की वैल्यू दी और दे आर आस्किंग यू वेंट्रिकुलर सिस्टोल. यू कैन फाइंड द वैल्यूज, बट रिमेंबर यदि वैल्यूज दी है क्वेश्चन में तो आपको ये वैल्यूज नहीं कंसीडर करनी है, आपको क्वेश्चन की वैल्यू कंसीडर करनी है. या सिर्फ इतना याद रखना है कि एट्रियल सिस्टोल और डायस्टोल को जो ऐड करेंगे उतना ही आंसर आपका वेंट्रिकुलर सिस्टोल और डायस्टोल को ऐड करके आना चाहिए.
I hope this is clear. So this is what I can say. It is about your heartbeat. As we will go higher in higher standard students, इसमें भी आपको काफ़ी कुछ पढ़ना है और ज़्यादा वो आपको धीरे धीरे समझ में आएगा जैसे जैसे आप आगे की क्लासेस में जाओगे. बट फॉर नाउ आई होप दिस मच इज वेरी मच क्लियर टू ऑल ऑफ यू. किस तरह से हम 0.8 सेकेंड्स बोल रहे हैं. Yes or no? I think this is very much clear to all of you. Come on. Now, इसके बाद में यदि मैं आपको बता दूं तो हम देख सकते हैं कि हार्ट जो बीट का रेट ऑफ हार्ट बीट है, क्या हम बोलेंगे कि सभी में 75 ही रहता है? या कैन वी से लाइक दैट? नो, you cannot say that it is always fixed. So rate of heartbeat, it varies among the different species and also students even in the individuals of the same species. अलग अलग species में तो वेरी करेगा. ओके, एलिफेंट बोल दिया, रैट बोला, कैट बोला, बर्ड्स बोल दिया, ह्यूमन बोल दिया. यस, the rate of heartbeat, it will be different for each of the different species. उसी के साथ साथ सेम स्पीशीज में भी अलग अलग इंडिविजुअल्स में अलग अलग रेट ऑफ हार्टबीट हो सकता है. लाइक माय रेट ऑफ हार्टबीट, इफ वी टॉक अबाउट द ह्यूमंस ओनली, या सो रेट ऑफ हार्टबीट वॉट एवर इट इज माइन, it is not necessary that it will be of yours also. Yes, or it will yours will be not equal to your friends also. It is not always equal. It is not necessary. आगे पीछे हो सकता है. क्यों? Because it depends upon the activities that we are doing. यदि आप बहुत कोई फिजिकल एक्टिविटी कर रहे हो, एक्सरसाइज कर रहे हो, रनिंग कर रहे हो, या उस समय में क्या हो जाएगा, आपकी हार्ट बीट ज़्यादा हो जाएगी नॉर्मल से, है ना. आप जब रेस्ट पे हो, सो रहे हो, और एक बच्चा है जो एक्सरसाइज कर रहा है उस समय में, तो डेफिनेटली दोनों की हार्ट बीट तो अलग अलग रहेगी. जो रेस्ट कर रहा है, इट्स हार्ट बीट इट विल बी नॉर्मल, इट विल बी स्लो लिटिल बिट, क्योंकि उसकी बॉडी को एनर्जी कम लग रही है उस समय में. लेकिन जो एक्सरसाइज कर रहा है उसको एनर्जी ज़्यादा लग रही है, सो हार्ट बीट इट विल बी फास्टर. हार्ट बीट यानी क्या हो रहा है, व्हाट इज देयर, आपका ब्लड पंप इन एंड पंप आउट हो रहा है उसमें, है ना. ब्लड जितना बाहर जाएगा उतना बॉडी के सेल्स को मिलेगा, उतनी एनर्जी मिलेगी. Isn't it? So remember that the rate of heartbeat, it varies among the different species and even in the individuals of the same species. Yes, I have not taken any of the rates, but आप books में आपको yes, in your book I think you can get the rates also कि कितना हो सकता है. आप जब वो कंपेयर करोगे रेट, फॉर एग्जाम्पल आप एलिफेंट का रेट हार्ट बीट देखो, स्पैरो की हार्ट बीट देखो, मैमल्स की देखो और ह्यूमंस की देखो, देन यू कैन सी द हार्ट बीट ऑफ कैट, हार्ट बीट ऑफ मंकी. इन दैट वे व्हाट यू विल सी, आप क्या देखोगे स्टूडेंट्स, यू विल सी स्मॉलर द साइज, फास्टर इज द हार्ट रेट. Yes, you will see this, that the smaller the size, faster is the heart rate. यदि you will compare the elephant and rat, yes, so rat की जो heart rate होगा ना, it will be more as compared to the heart rate of the elephant. Got it? If you will see rat and if you will see small sparrow, छोटी सी चिड़िया, then again the heart rate of the sparrow, it will be faster than that of the rat. Now there could be a question that why this is so, ये क्यों है, why I am saying, remember this is important. Yes, so why I am saying that smaller the size, faster is the heart rate. Remember students, जितना छोटा size रहेगा body का, so what is it, if the small animal is there, it is having what, high surface volume to ratio. उसका surface volume to ratio body का कितना रहेगा, it will be more, है ना. तो उससे क्या होगा, it will lose the heat more, उसकी body heat भी बहुत ज़्यादा lose करेगा, isn't it. अब जितनी ज़्यादा body heat lose करेगा तो क्या होगा, therefore the heartbeat it will be
और हार्ट रेट इट विल बी इंक्रीज्ड, इट इंक्रीजेस द हार्ट रेट। या ताकि क्या होता है कि वो जो रहेगा, दिस बॉडी हीट इज डिस्ट्रीब्यूटेड ऑल ओवर द बॉडी वेरी फास्ट। आई होप दिस इज क्लियर। या आई कैन राइट हियर इफ यू वांट, हम ये लिख सकते हैं यहाँ पर कि smaller the size faster is the heart rate. Why I can say here, as the small animal, yes, small animals have what, have higher surface area to volume ratio। ठीक है, सरफेस एरिया टू वॉल्यूम रेशियो ज्यादा रहेगा, सो उसके कारण क्या होगा, इट विल लूज इट्स बॉडी हीट। कैसे, मोर और फास्टर, यस, एंड इट इंक्रीजेस द हार्ट रेट। और ये जो इंक्रीज्ड हार्ट रेट रहेगा वो क्या करेगा, distributes the body heat more, है ना, ज्यादा से ज्यादा डिस्ट्रीब्यूट करने में हेल्प करेगा। सिमिलरली आप देखोगे यदि ग्रोइंग चिल्ड्रंस है या फिर स्मॉल चिल्ड्रंस है, इन्फेंट्स है, यस, इफ यू विल सी द इन्फेंट्स और द ग्रोइंग चिल्ड्रंस, यस, आप क्या देखोगे यहाँ पर, द हार्ट रेट उनका भी कैसा रहेगा, द हार्ट रेट इज फास्टर एज कंपेयर टू द ग्रोन अप एडल्ट्स। क्यों यहाँ पर भी, बिकॉज एज दे हैव मेटाबॉलिक रेट जो रहेगा, उनका जो बॉडी का मेटाबॉलिज्म रहेगा वो फास्ट होता रहता है, क्योंकि वो ग्रो कर रहे हैं, दे आर इन अ ग्रोइंग स्टेज, इजंट इट। सो एज दे हैव हाई मेटाबॉलिक और दे हैव हाई मेटाबॉलिज्म फॉर देयर ग्रोथ, इजंट इट। और जितना ज्यादा मेटाबॉलिज्म होगा उतनी आपकी हार्ट रेट क्या रहेगी, उतनी फास्टर होगी, ताकि जो मेटाबॉलिक सब्सटेंस है वो ज्यादा से ज्यादा बॉडी को प्रोवाइड कर सके। यस, दैट्स व्हाई आई कैन से द स्मॉलर द साइज, faster is a heart rate. I hope this is clear. So this was about the heartbeat, students. That we have seen what is a cardiac cycle in short, या फिर एक हार्ट बीट कितनी होती है एक सेकेंड में, हाउ इट इज 0.8 सेकेंड्स, है ना। ऑल्सो वी हैव सीन द रिलेशन ऑफ द हार्ट रेट विथ रिस्पेक्ट टू द बॉडी साइज। ओके, वन मोर इम्पॉर्टेंट थिंग, कि जैसे मैंने बोला कि सबसे पहले हार्ट बीट के समय में क्या होता है, देयर इज अ कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द एट्रिया, यस, सो दैट इज एन एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन, आई होप, है ना। सो जो एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन होता है, आप देख सकते हो यहाँ पे, आई जस्ट हाईलाइट दिस थिंग, दिस इज द एट्रियम, है ना, ये जो पार्ट है ये आपका एट्रिया है, ये और ये दोनों वेंट्रिकल है, इजंट इट। सो फर्स्ट द टू एट्रियास कॉन्ट्रैक्ट, तो वो कॉन्ट्रैक्शन कहाँ से स्टार्ट होता है, द एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन स्टूडेंट्स, और द कॉन्ट्रैक्शन ऑफ अ हार्ट रेट और हार्ट बीट, इट स्टार्ट्स फ्रॉम दिस पार्ट, ये और नोड से शुरू होता है, ये जो दिख रहा है ना, दिस इज कॉल्ड एज साइनोएट्रियल नोड और एसए नोड और एसएएन, यस, इट स्टार्ट्स फ्रॉम द साइनोएट्रियल नोड, और ये नोड को हम बोलते हैं पेस मेकर, व्हाट वी से, पेस मेकर ऑफ हार्ट। आपने देखा होगा, आपने सुना होगा, नॉट देखा होगा, कभी कहीं किसी को बोलते हुए कि उसके हार्ट में पेस मेकर बिठाया है, yes, the person's heart was not working properly, that's why artificially the pacemaker has been added there, or it has been fitted in their heart. So what is the role of this pacemaker? Pacemaker क्या करता है, pacemaker आपके हार्ट का contraction,
यस, या फिर जो आपकी हार्ट बीट है उसको मेंटेन करने में हेल्प करता है, सो दैट योर हार्ट कैन वर्क प्रॉपरली। यदि किसी का हार्ट में यहाँ पर साइनोएट्रियल नोड में प्रॉब्लम है, प्रॉपरली कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन नहीं हो रहा है, सो द पेस मेकर इज फिटेड देयर आर्टिफिशियली ऑल्सो। अदरवाइज नॉर्मल पेस मेकर किसको हम बोलते हैं, हमारे सभी के हार्ट में जो साइनोएट्रियल नोड है, ये वाला नोड है जो यहाँ पर है, कहाँ पर है, इट इज प्रेजेंट इन अ राइट एट्रियम, है ना। दिस इज द राइट एट्रियम, दिस इज द लेफ्ट एट्रियम। तो राइट साइड ऑफ एट्रियम में जो रहेगा ये रहता है यहाँ पर अपर साइड देयर, इट इज कॉल्ड एज साइनोएट्रियल नोड और विच इज अ पेस मेकर। तो जो कॉन्ट्रैक्शन की इम्पल्स है या हार्ट बीट की जो इम्पल्स है वो कहाँ से जनरेट होती है, वो जनरेट होती है ये नोड से। सो क्या होता है स्टूडेंट्स, नाउ लिसन केयरफुली, आई जस्ट एक्सप्लेन यू इन शॉर्ट किस तरह से होता है। सबसे पहले यहाँ से इम्पल्स शुरू होगी, ये वाला पार्ट कॉन्ट्रैक्ट होगा। यस, अब ये इम्पल्स क्या होती है, इम्पल्स फैलती है। नाउ दिस इम्पल्स विल गो, इट विल तो ये सारे मसल्स रहते हैं ना, हार्ट मसल्स जो रहेंगे, वी नो इट इज द कार्डियक मसल्स, सो दिस विल स्प्रेड ऑल ओवर द साइनोएट्रियल मसल्स। जितने भी साइनोएट्रियल या फिर अपना सॉरी एट्रियम जो है, दोनों एट्रियल उसके मसल्स में ये इम्पल्स सबसे पहले स्प्रेड होगी। यस, सो धीरे धीरे क्या हो रहा है, सबसे पहले दोनों एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट हो रहे हैं। कैसे, बिकॉज द एट्रियल मसल्स दे गेट दिस इम्पल्स। कहाँ से मिल रही है, साइनोएट्रियल नोड से मिल रही है। ओके, जैसे ये इम्पल्स दोनों एट्रियल मसल्स तक पहुंचेगी, एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगा। उसके बाद में ये इम्पल्स कहाँ जाती है, ये इम्पल्स आती है ये दूसरे नोड पे। ये नोड को बोलते हैं एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड और एवी नोड। एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड भी आपके राइट एट्रियम में है, वो नीचे की साइड में है। यस, पोस्टीरियर वॉल ऑफ राइट एट्रियम में आपको एवी नोड मिलेगा या एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड मिलेगा। तो ऐसे नोड से इम्पल्स एवी नोड में जाती है थ्रू द स्प्रेडिंग टू द एट्रियल मसल्स। अब जब इम्पल्स यहाँ पर आएगी, कॉन्ट्रैक्शन की इम्पल्स हम बात कर रहे हैं, वहां से ये इम्पल्स, ये देखो, ये दिख रहा है आपका, इसको हम बोलते हैं एवी बंडल, एट्रियोवेंट्रिकुलर बंडल। ये आपका जा रहा है सेप्टम में, दिस इज द सेप्टम ना, वेंट्रिकुलर सेप्टम है दोनों वेंट्रिकल के बीच का, वहां पर जाएगा थ्रू दिस एवी बंडल स्टूडेंट्स। यस, अब ये एवी बंडल जो है, जिसको हम बंडल ऑफ हिज भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, we also called it as a bundle of his. So from atrioventricular node it will move to the AV bundle. AV bundle ventricular septum में जाके दो ब्रांच में डिवाइड हो जाता है, राइट और लेफ्ट। So this is left bundle of his, yes, and this is the right bundle of his, you can see. क्या, तो ये जो इम्पल्स है अब यहाँ पर पास हुई, जैसे यहाँ पर पास हुई तो कॉन्ट्रैक्शन यहाँ पर शुरू हो जाएगा। अब जैसे जैसे कॉन्ट्रैक्शन यहाँ पर शुरू होगा, ये जो एट्रियल का पार्ट है ना, धीरे धीरे रिलैक्स होना शुरू करेगा। वेव कैसे आती है ना, यस, इन द सी यू हैव सीन, जब यहाँ पर वेव आती है आगे का पार्ट स्मूथ रहता है, जब ये वेव नीचे जाती है तो उधर वेव आ रही है और यहाँ पे फ्लैट हो जाता है। सेम वे यहाँ पर कॉन्ट्रैक्शन की वेव आई है, अब यहाँ से ये वेव यहाँ इसके थ्रू इधर आ रही है, जैसे जैसे नीचे की तरफ आएगी ये ऊपर का पार्ट जो है एट्रियल पार्ट, ये रिलैक्स होना शुरू करेगा, डायस्टोल फेज पे आएगा। ठीक है, अब यहाँ पर वेंट्रिकुलर या फिर बंडल ऑफ हिज में आपका इम्पल्स जनरेट हो रहा है, इम्पल्स पास हो रहा है थ्रू दिस वेंट्रिकुलर सेप्टम। अब इसके बाद में ये राइट और लेफ्ट ब्रांच कहाँ हो रहा है, आप देखो वेंट्रिकुलर टिप पे जाके फिर से यहाँ पर डिवाइड हो रहा है और छोटे छोटे ब्रांचेस में। ये छोटे छोटे ब्रांचेस जो है इसको हम बोलते हैं पुरकिंजी फाइबर्स। क्या बोलते हैं, वी कॉल इट एज पुरकिंजी फाइबर्स। इट गोज टुवर्ड्स द लेफ्ट साइड ऑफ द वेंट्रिकल एज वेल एज द राइट साइड ऑफ द वेंट्रिकल। और ये पुरकिंजी फाइबर से ये पूरी इम्पल्स कहाँ पे स्प्रेड हो जाएगी, ये पूरी इम्पल्स आपके वेंट्रिकल में स्प्रेड हो जाएगी। जब ये इम्पल्स वेंट्रिकल में स्प्रेड हो रही है स्टूडेंट्स, उस समय में आपका एट्रियम जो है वो नॉर्मल हो जाएगा, वो डायस्टोल में दैट इज रिलैक्स फेज में आ जाएगा।
गॉट इट। सो ये इस तरह से आपकी इम्पल्स जनरेट होती है और इस तरह से इम्पल्स स्प्रेड होती है और इस तरह से आपका हार्ट कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करता है, अपने आप नहीं करता, इट इज हैपनिंग और इट इज डन बाय दिस impulse that is generated at the pacemaker. Got it, students? So that's why remember which is a pacemaker of heart. The sinoatrial node is a pacemaker of heart. And why we call it as pacemaker? Because from here the impulse for the heartbeat it starts. Clear? So we can write this thing. हम इसको जैसे कि मैंने आपको बताया कि you should have the habit to draw the flow chart. We can start with the flow chart as if the first of all the impulse it is generated, है ना, the impulse generated at SA node or you can say pacemaker of heart. Am I right? अब SA node से it will go to where? It will go to this, or I can say it spreads the atrial muscles और उसके बाद में वहां से वो आ जाएगा, आई कैन से गो टू AV नोड, isn't it? AV नोड में जाने के बाद में AV node is divided or it passes to, I will say, bundle of his. Yes, now this bundle of his divides as left and right bundle, है ना, लेफ्ट एंड राइट बंडल में डिवाइड होगा। उसके बाद में व्हाट वी कैन सी फ्रॉम देयर इट विल स्प्रेड टू स्मॉलर ब्रांचेस और छोटे छोटे ब्रांचेस में डिवाइड होगा विच इज कॉल्ड एज पुरकिंजी फाइबर। Yes, in that way after this it spreads to complete or entire ventricular systole हो जाएगा, सारे मसल्स में वो पास होगा। तो द इम्पल्स इज जनरेटेड हियर एंड इट एंड्स हियर। ये जब ये हो जाएगा तो ये आपकी एक साइकिल कंप्लीट हो जाएगी। Got it? So this was about the pacemaker and this was how this heartbeat is done, or it is started with this impulse generated at a pacemaker. Got it? After that, students, again an interesting part that is called as a heart sound. अब heartbeat तो हमने देख लिया, heart sound यानी क्या है? We hear, आप जब स्टेथोस्कोप लगाते हो बहुत बार, yes, if you have seen and if you have placed it near the chest, near your heart, हमको सुनाई में होता है धक धक। Yes, we say धक धक is the heart sound, जो heart जो beat करता है उसका sound. Yes, students, the sound that is heard by placing a stethoscope on a chest, that is called as what? That is called as your heart sound. उसी को हम बोलते हैं heart sound. During each cardiac cycle, students, there are 4 heart sound. ठीक है, but in a normal heart, yes, normal heart में कितने heart sound आपको सुनाई में आएंगे? The first and the second heart sounds are loud enough to be heard through stethoscope. Remember this thing. तो जो पहला heart sound है आपका, the first heart sound, it is heard when the ventricles contract. जब ventricles contract होगा तो पहला heart sound heard आता है या फिर सुनाई में देगा आपको. I think it is visible or not? Yes, I will change it. When the ventricles contract, जब ventricles contract हो रहा है, that means जब ventricular systole हो रहा है, उस समय में क्या होगा? आपको पहला heart sound मिलेगा, ठीक है। एंड ये हार्ट साउंड को हम बोलते हैं लब। व्हाट डू वी कॉल इट एज? लब। क्यों होता है ये आवाज? जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होता है, तो मैंने क्या बताया था उस समय में क्या होता है? ब्लड आपका बाहर जा रहा है वेंट्रिकल से, सो बैक फ्लो नहीं होना चाहिए, इसीलिए एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व क्लोज हो जाते हैं, है ना। तो जब ये वाल्व क्लोज होता है तो ये क्लोज होने का आवाज
यस, जो एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व क्लोज होते हैं, it makes a sound, and that sound is the first heart sound, and that we call it as lub. Okay, the second heart sound is heard when the ventricle relaxed. अब जब ventricle relaxed हो रहा है, contract होने के पहले, उस समय में क्या होता है, वेंट्रिकल कब रिलैक्स हो रहा है, जब वेंट्रिकल अपना पूरा ब्लड बाहर दे देता है एओर्टा में या तो फिर पल्मोनरी आर्टरी में, है ना. उसके बाद में जब उसमें से ब्लड एम्प्टी हो जाता है, इट स्टार्ट्स रिलैक्सिंग. तो जब वेंट्रिकल रिलैक्स हो रहा है तो प्रेशर कम हो रहा है वेंट्रिकल में. सो अगेन इस समय में जो सेमिल्यूनर वाल्व्स थे एओर्टा और पल्मोनरी आर्टरी के बीच में और वेंट्रिकल के साइड, यस, वो क्लोज हो जाते हैं. क्यों? ताकि वहां से ब्लड बैक फ्लो के वापस वेंट्रिकल्स में ना आ जाए. तो जब सेमिल्यूनर वाल्व क्लोज होते हैं ड्यूरिंग द वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन, at that time again one more sound appears, and that is the second sound which we called as a dub. So हम बोलते हैं लब डब are the two heart sounds that are heard. So स्टेथोस्कोप से जो हम आवाज सुनते हैं ना, ये वो है लब डब. ये दोनों आवाज आ रही है, उसका मतलब है आपका हार्ट प्रॉपरली वर्क कर रहा है. दैट मीन्स और एट्रियम से वेंट्रिकल में ब्लड आ रहा है, वेंट्रिकल से ब्लड बाहर जा रहा है. एंड दिस both sounds are due to the closing of the valve. दरवाजा बंद करते हैं तो आवाज आती है ना, सेम वे. Got it? अब I told you that there are actually 4 sounds, है ना. So remember students, a third sound, it is having a very low frequency, बहुत कम frequency, इसलिए हम स्टेथोस्कोप लगा के सुन नहीं सकते. आता है वो कभी कभी आता है, वो जनरली वो साउंड कब होता है, व्हेन द ब्लड एंटर्स रैपिडली इनटू द वेंट्रिकल. जब वेंट्रिकल में जोर से ब्लड अंदर आता है ना, उससे भी आवाज आती है. एंड दैट इज द थर्ड हार्ट साउंड. जनरली ये होता है एट द एंड ऑफ द वेंट्रिकुलर सिस्टोल. जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल एंड हो रहा है, यानी जब वो रिलैक्स्ड हो रहा है, तो वापस से फिल होगा ना ब्लड, है ना. तो उस समय में जब ब्लड एट्रिया से वेंट्रिकल में रश करके आता है, एट दैट टाइम द साउंड इज देयर, एंड दैट इज द थर्ड हार्ट साउंड. जस्ट अ मिनट. चिल्ड्रंस में, नॉर्मल हेल्दी पीपल में ये साउंड आया तो इट्स ओके, बट यस दिस थर्ड हार्ट साउंड इन ओल्डर पीपल, इफ इट इज देयर, इट इंडिकेट्स the systolic heart failure also. Okay, if I am talking about the fourth sound occurs during the atrial contraction. जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होता है ड्यू टू द इनरश ऑफ ब्लड इनटू द वेंट्रिकल, जैसे मैंने बताया कि वेंट्रिकल में जब ब्लड आ रहा है और एट्रिया जब कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, उस समय में उसके आवाज से साउंड क्रिएट होता है. दैट इज द फोर्थ हार्ट साउंड. It is often heard in the older people. यदि older people में ये heart sound आवाज आता है, it shows that it is suffering. Generally वो patients which are suffering from the ventricular hypertrophy. Yes, left ventricular hypertrophy. In them you can hear this fourth heart sound. But remember, आपको याद, ये this was just an extra information for you. But what you have to remember, you have to remember the first and the second heart sound. First heart sound, which is called as lub, it is because of the closing of atrioventricular wall, and the second heart sound, which is called as a dub, it is due to the closing of semilunar valves. Clear? So again I am repeating, कितने sounds होते हैं? 4 heart sound, but in normal only first and the second heart sound are loud enough to be heard through the stethoscope. And also remember, opening of valve does not produce any sound. Yes, जो पहले दो sounds है, it is due to the closing of valve, not due to the opening of valve. I hope this is clear, students. So this was about the heart sound. After that, we can also go with the one more part that I'll make is your blood pressure. यस, अब हम पढ़ेंगे व्हाट इज ब्लड प्रेशर. आपने सुना होगा ब्लड प्रेशर.
है ना. So it is nothing but what? The force that blood exerts against the wall of a vessel is called as a blood pressure. क्या है ये? The force that blood exerts against the wall of a vessel is called as a blood pressure. यानी आपके जो blood vessels की wall है, इसमें जो प्रेशर जनरेट होगा जब ब्लड आपका उसमें जाएगा, सो दैट इज नथिंग बट द ब्लड प्रेशर. हम बोल सकते हैं इट इज एन आर्टीरियल प्रेशर. आर्टरीज में जो ब्लड एंटर हो रहा है, यस और ये ब्लड आने के कारण जो प्रेशर डेवलप होता है आर्टरीज की वॉल पे, उसकी दीवार पे, वॉल पे, यस it is called as a blood pressure. Yes, this pressure is much greater in arteries than in veins. क्यों आर्टरीज में ज्यादा रहेगा? क्योंकि वेंट्रिकल से फोर्सफुली ये प्रेशर, और आर्टरीज में प्रेशर कौन सा रहता है? ऑक्सीजनेटेड ब्लड का, जिसमें देयर इज एन हाई अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन, सो इट विल बी देयर विद अ हाई प्रेशर. और वेन में तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड रहता है, यस, वेयर द प्रेशर इज वेरी लेस. सो द आर्टरीज का प्रेशर जनरली इट इज मच ग्रेटर देन इन वेन्स. ओके, सो द प्रेशर ऑफ द ब्लड इनसाइड द आर्टरी ड्यूरिंग द वेंट्रिकुलर सिस्टोल, जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है और जो ब्लड वेंट्रिकल से आर्टरी में जाता है थ्रू द एओर्टा, उसको हम बोलते हैं सिस्टोलिक प्रेशर. या फिर सिस्टोलिक प्रेशर को वी कैन ऑल्सो कॉल इट एज अ अपर लिमिट. यस, वी ऑल्सो कॉल इट एज व्हाट? अपर लिमिट. So this is what when we can say when the fresh blood it is pushed through the arteries due to the ventricular systole. Yes, through the aorta. This is the upper limit or the systolic pressure. उसी के साथ साथ pressure in the artery during the ventricular diastole, that is called as a diastolic pressure, जिसको हम बोलते हैं lower limit pressure. Yes, so lower limit is your diastolic pressure और upper limit बोला, so that is your systolic pressure. Systolic pressure normal कितना रहता है? It is 120 mm of Hg. Yes, and diastolic pressure कितना होना चाहिए? Normal it should be 80 mm of Hg. I hope this is clear. Yeah, so lowest arterial pressure is the diastolic pressure, which becomes 80 mm of Hg. ये कब होता है? जब आपका वेंट्रिकल्स रिलैक्स्ड होता है, और जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होता है प्रेशर बहुत ज्यादा रहता है वेंट्रिकल में, दैट इज द सिस्टोलिक प्रेशर. इट इज नॉर्मल केस में इट इज नियरली 120 mm of Hg. ओके, इसलिए जब हम बीपी मेजर करते हैं, यस, हाउ द ब्लड प्रेशर इज मेजर्ड, अगेन इज मेजर्ड विद एन इंस्ट्रूमेंट विच इज कॉल्ड एज स्पिग्मोमैनोमीटर. यस, इट इज स्पिग्मोमैनोमीटर, है ना. एंड the normal pressure that doctor says what 120 by 80 बोलते हैं या 80 by 120 बोलते हैं? What we say that? Anyone? 120 by 80, isn't it? Yes, it is 120 by 80. तो हम पहले क्या लेते हैं? We take it as systolic pressure and then diastolic pressure. That means पहले contraction, then the relaxation pressure. Remember, always you have to write 120 by 80 mm of Hg. In this way you have to write first systolic and then diastolic. Got it, students? So this is what we can say about the blood pressure. एक और चीज आप याद रखोगे, हाई ब्लड प्रेशर जनरली जिसको हम बोलते हैं हाइपरटेंशन. Many people have high blood pressure. Yes, it is again very dangerous. Yes, we also called it as a hypertension. ये क्यों होता है? It can be caused due to or it is caused by the constriction. यदि arterioles में, जैसे मैंने बताया था, arteries are divided into the arterioles and like that. Yes, यदि ये arterioles में constriction है, कहीं पे कुछ डैमेज है, constriction है, रुकावट आ गई है, तो उसके कारण क्या होता है? प्रेशर डेवलप होता है, हाई प्रेशर होता है, और इसको हम बोलते हैं हाइपरटेंशन.
हाइपरटेंशन होने के कारण क्या हो सकता है, इफ इट इज टू मच ऑफ हाइपरटेंशन इट कैन लेड टू द रप्चर ऑफ एन आर्टरी. आर्टरी आपकी फूट भी सकती है, यस, रप्चर भी हो सकती है और इंटरनल ब्लीडिंग भी कॉज करेगी. इफ इट इज रप्चर्ड then definitely the blood will flow out na, so it can cause an internal bleeding also. So this hypertension is not actually a good thing there. Yeah, so आप देख सकते हैं, I have given you the blood pressure chart. The normal person's blood pressure should be what you can see, this is 80 by 120 or 120 by 80. You have to write 120 by 80. Yes, इससे नीचे में आप देखो तो दिख रहा है आपको 90 by 60. ये जो रहेगा दिस इज अ लो ब्लड प्रेशर. इससे कम आया है तो वी कॉल इट एज अ लो ब्लड प्रेशर. बट यस, इफ इट इज मोर देन दिस, इफ इट इज 130, 120 से 130 के आसपास चला गया और 80 से 90 के आसपास चला गया, और नॉट 90 बट यस 80 से, इट कैन बी 80 और 82, 83, 85 इन दैट वे, 80 के आसपास है लेकिन आपका सिस्टोलिक प्रेशर जो है यस वो 130 तक पहुंच गया तो इट इज प्री हाइपरटेंशन. हाइपरटेंशन होने की तैयारी में है. यस, इफ योर अपर लिमिट रीचेस टू 140 एंड द लोअर रीचेस टू 90 तो उसको बोलेंगे स्टेज 1 हाइपरटेंशन. And if it reaches to 180 plus and this is 120 plus, it is stage 2 hypertension, too much of hypertension. इसके बाद में it is possibility that there can be rupture of the arterioles also. I hope this is clear. So that's why this blood pressure plays a very important role there. Okay. एक और चीज होती है कि जैसे if the person's age is increasing, old ages में क्या होता है, the systolic pressure generally increases. ये वाला pressure है ना, ये बढ़ते रहता है. Yes, it increases more. Why? Because of walls of arteries. जो आपकी arteries की wall रहेगी, जैसे जैसे इंसान old होते जाता है, yes, वो rigid होते जाती है. जो walls कैसी होते जाती है, जो flexible थी अब वो rigid होते जाती है, और उसके कारण क्या होता है, द arteriosclerosis it is caused. Yes, it causes again a condition called as arteriosclerosis. Okay, this generally is seen in the people with an old age. I hope this is clear. Yes, and one more thing, as I told you कि आपका जो blood pressure है it is normally between normal pressure is 120 to 80 mm of Hg, है ना. इफ आई से आपका पल्स प्रेशर क्या होगा, यदि कोई पूछता है कि पल्स प्रेशर क्या है, सो ऑलवेज रिमेंबर स्टूडेंट्स, पल्स प्रेशर इज बिटवीन व्हाट, normal pulse pressure, if I say it is between 40 to 60 mm of Hg. अब pulse pressure क्या है, it is a difference between your systolic and diastolic pressure. You can write it down. Pulse pressure, it is a difference between systolic and diastolic pressure. तो यदि मैं नॉर्मल प्रेशर की बात करूं, नॉर्मल ब्लड प्रेशर की, तो क्या है, सिस्टोलिक 120, डायस्टोलिक है 80, उसका डिफरेंस 120 माइनस 80 इट बिकम्स 40. सो नॉर्मल इट कुड बी 40, फिर भी 40 से 60 की रेंज में आपका नॉर्मल पल्स प्रेशर होना चाहिए. अब पल्स क्या है, यू ऑल हैव सीन, यू ऑल नो व्हाट इज पल्स. व्हेन वी कीप आवर फिंगर्स हियर, इजंट इट, रिस्ट में इस तरह से वी कैन मेजर आवर पल्स. So what is this pulse, students? It is nothing but we can say it is rhythmic contraction and dilation or relaxation of what? Of arteries. Yes, which resulting from beating of heart.
हार्ट बीट करने के कारण जो आपका कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन या डायलेशन होता है आर्टरीज का, उसको हम बोलते हैं पल्स, isn't it? So counting the pulse is also, we can say, indirectly counting the heartbeat. Remember, counting the pulse is indirectly counting of heartbeat. अगेन आपका जो पल्स रेट आपका इंक्रीज हो सकता है जब आप एक्सरसाइज कर रहे हो, है ना, डिफरेंट एक्टिविटीज करने पे। जैसे मैंने बोला कि हार्ट बीट इंक्रीज होगी तो आपका पल्स रेट भी इंक्रीज हो सकता है, पल्स भी इंक्रीज हो सकती है। ये सो इट इज, दैट्स व्हाई वी कैन से इट इज indirectly the counting of the heartbeat. I hope this is clear. So this was about the blood pressure, this was about the what is pulse, what is pulse pressure. So remember all these terms, ये सारी terms आपको it is useful, it is very small thing, basic thing है, लेकिन यदि आपका ये सारा clear है, so in the higher classes, higher grades, it will become more easier for you to go with all this anatomy and physiology of the body. Got it, students? So we will stop here only. Next class में मैं blood vessels के बारे में हम लोग पढ़ेंगे in details. The different blood vessels, so that we can complete this circulation or the circulatory system related to the heart, isn't it? So I hope everything is clear to all of you. किसी को कोई डाउट नहीं है? यदि किसी को कोई डाउट है students, you can write it in the comment box. I'll definitely try to answer you there. Okay, students? And yes, if you like the classes, you can subscribe our channel as Arth Academy Official, and yes, you can like and share this with your friends, and also we are having our app, that is Arth Academy app. वो app भी आप download कर सकते हो। वो ऐप डाउनलोड करने से आपको पर्टिकुलर कोर्सेज, जो भी कोर्सेज में आपको इंटरेस्ट है, उसके सारे वीडियोस विद ऑल द टॉपिक्स आपको मिलेंगे। With that, you will also get the study materials along with it, okay? And as well as regular test भी होते रहेगी उसमें, so you can do that also. So I hope you like the class. So thank you, students. See you all. Keep learning. All the best for your studies. And also I'm sharing the link for the app, the Arth Academy app. You can also find the link from the description box there, वहाँ से भी आप ले सकते हैं, you can download it. So till the next class, all of you take care, bye bye, see you all. Yes, bye.